दोस्तों मैं आ चुका है एक न्यू वीडियो लेकर के। जैसा कि आपने टाइटल और थंबनेल से देख लिया किस चीज़ का व्लॉग है और कहाँ जाने वाला हूँ। तो अभी जाने वाला हूँ स्टेशन यहाँ से 15 मिनट दूर है और ट्रेन जर्नी में काफ़ी मज़ा आने वाला है। तो वीडियो पूरी देखिएगा और चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब और वीडियो को कर दीजिएगा लाइक और घंटा ऑल पे। तो भाई यहाँ से स्टेशन जाने में मेरे घर से 15 मिनट लगता है। तो मिलते हैं 15 मिनट में और क्या क्या करेंगे वो सब दिखाएंगे आपको। तो मैं घर से निकल चुका हूँ और बैग टांगा हुआ हूँ और जा रहा हूँ। यहाँ से ऑटो पकड़ूँगा और इसके बाद डायरेक्ट स्टेशन। तो मिलते हैं स्टेशन। 15 minutes later. स्टेशन और ट्रेन में अभी 2 घंटे लेट है तो काफ़ी देर बैठना पड़ेगा। तो मिलते हैं जब ट्रेन आ जाएगी तब की। मैं चल रहा हूँ वहाँ प्लेटफॉर्म नंबर 2 से लेके 5 तक अंडरग्राउंड है। आप अंडरग्राउंड जा सकते हैं। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कैसा है यहाँ लखनऊ का। नंबर 2 से 5 तक अंडरग्राउंड मिल जाएगा आपको जाने का रास्ता और स्टेयर्स तो वहीं है वैसे भी। दोस्तों मैं प्लेटफॉर्म नंबर 2 पे आराम से टहल रहा हूँ क्योंकि 2 घंटे टाइम पास करने के लिए कुछ तो चाहिए। टहल ही रहा हूँ तो कुछ अगर अच्छे व्यूज़ दिखेंगे तो वो भी मैं आपको दिखाने वाला हूँ। दोस्तों अगर आप ट्रेन से कभी भी जाओ तो अगर खाने पीने का सामान आपके पास है तो आप किसी से शेयर ना करो क्योंकि कुछ लोग बहुत नाटक करते हैं। कुछ भी एक्टिंग कर सकते हैं उनको कुछ भी होने का। तो प्लीज़ इस चीज़ से ध्यान रखें ये चीज़ को और इस चीज़ मेरी बात को इग्नोर ना करें। तो बातें तो होती रहेंगी। अभी बहुत लंबा सफ़र तय करना है आप लोगों के साथ। दोस्तों अब हमारी ट्रेन पहुंच चुकी है सुल्तानपुर। बड़ी देर बाद पहुंची है भाई।
Many hours later. दोस्तों पहुंच चुका हूं पटना और यहीं पर अब ट्रेन की जर्नी होती है ख़त्म। तो अब यहाँ का स्टेशन दिखाऊंगा। बस आज के लिए बस इतना ही, और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए।